हेलो महामाया जी, आपका फ़ोन भेज रहा है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। महामाया जी, बहुत ज़रूरी किसी को आपसे बात करना है, पर्सनल बातें करनी है, सो कृपया करके आप फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। महामाया जी, आप कहाँ पे बिज़ी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी, कुछ शेयर करना है, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। महामाया जी, बात को समझिए और फ़ोन उठा लीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल।